आपने पूरा यहाँ पे गंदगी फैला रखा है पूरा। ये अगला पैसेंजर भी आएंगे। भाई साहब ये आप बता दो, गलती हो तो बता दो, मैं उसको खत्म कर देंगे। आप इस हालत में हो भाई साहब, आसपास के पैसेंजर को प्रॉब्लम हो रही है। हाँ तो ठीक है, कर दो, खत्म कर दो इसको। किसको खत्म कर दूं? मैं सो रहा हूँ, मैं तो नींद आ रही है। आपने इस तरीके से खाने को इस तरीके से फेंक रखा है, फैला रखा है भाई साहब यार। आपको पैसे चाहिए कुछ? अरे हमको क्यों पैसे चाहिए भाई? तो फालतू को कर रहा हूँ। हम फालतू की आपको समझा रहे हैं, आप जिस हालत में हो, आप उसी बारे में बता रहे हैं आपको। ठीक है तो उसने कर लिया, मैंने क्या है, दिक्कत क्या है? जो करना हो कर लो। अभी फैशनल लागर में करवा दूंगा, ठीक है? निकाल दो, निकाल दो। ठीक सर, थैंक यू भैया। ओके बेटर ओके सर।